ये देखो डैडी तुम्हारे लिए कितना सारा खिलौना लेके आए हैं। वाह दिव्यू, ये देखो, चलो दिव्यू को दिखाते हैं। ये देखो दिव्यू, डैडी क्या क्या ले आए हैं। वाह, ये देखो एक जिराफ, ये घोड़ा, ये क्या है दिव्यू, बारहसिंगा, ये देखो टाइगर। अरे ये क्या है दिव्यू, ये तो गिर गया बारहसिंगा। वाह, ये क्या है, जेब्रा, लॉयन, ये देखो काऊ। ओह ये क्या है, ये भी है काऊ। ये देखो कैमल, ये देखो दिव्यू, ये क्या है, ये क्या है, ये है गैंडा, और ये रहा एलिफेंट। वाह, इतने सारे एनिमल्स। इतने सारे एनिमल्स, इतने सारे एनिमल्स। दिव्यू ये देखो, डैडी क्या लाए आपके लिए, ट्रैक्टर। चलो इसे ओपन करते हैं। वाह, फेंको इसे। वाह दिव्यू, ये देखो ट्रैक्टर, ये क्लैपिंग दिव्यू। ये देखो ट्रैक्टर, दिव्यू का पैर। और ये दिव्यू तो ट्रैक्टर चला रही है। वाह, चेक करते हैं। ये देखो दिव्यू, इधर ही सेट होगा ना। दिव्यू देखो, इंजन लग गया। चलो इसको चलाते हैं चाबी से। इसका चाबी किधर गया, किधर गया दिव्यू, चाबी कहाँ गया दिव्यू, चाबी चाबी, आओ चाबी लगाते। ये रहा चाबी, ये देखो इसके अंदर लगाना है चाबी। ये भूम भूम। अरे बाप रे, चाबी तो बहुत टाइट है, चल ही नहीं रही है। देखो मजा आ रहा है दिव्यू को। वाह दिव्यू को मजे आ गए। चलो दिव्यू दूसरा खिलौना देखते हैं। दिव्यू की पुलिस वाली कार। ये चलो इसे ओपन करते हैं। वाह दिव्यू, पुलिस, ये देखो, ये हटो दिव्यू, हटो जल्दी से। इसने तो कैमल को गिरा दिया दिव्यू ने। हटो दिव्यू, दिखाती मम्मा। लड़ गई। थैंक यू। ये देखो एक बिग ट्रक है हमारे पास। वाह, चलो इसे ओपन करते हैं। वाह, फेंको इसे। वाह, ये देखो, बूम बूम। वाह, ये देखो दीदी, ये देखो, ये इसमें हम लोग बैठा सकते हैं इन लोगों को। ये देखो दिव्यू ने उठा दिया पूरा इसे। ये देखो हॉर्स बैठ गया सारे एनिमल्स। अब जाएंगे सब घूमू घूमू दिव्यू। ये देखो जा रहे हैं, बूम बूम। ये देखो इसने सब एनिमल्स को गिरा दिया, बूम बूम। वाह, अब इसने बैठाया गैंडे को, लोमड़ी को। अब हम लोग जा रहे हैं, बूम बूम। ये देखो इसने फिर पलट दिया सबको। ये पूरी गाड़ी उठ गई। ये अरे दिव्यू ने भी बैठा दिया लॉयन को। अरे ये तो चीता था। ये दोनों में टक्कर हो रही, डिशूम डिशूम डिशूम, बूम बूम, डिशूम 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 डिशूम। गाड़ी को गुस्सा आ गया, इसने गिरा दिया दोनों को।
ये देखो अपने पास है एक जेसीबी। वाह, ये निकली जेसीबी। वाह वाह, ये तो फोल्ड भी हो रहा है। वाह, चलो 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 चलते हैं खुदाई करने। ये जा रहे हैं हम लोग खुदाई करने। चलो खुदाई करते हैं। ये देखो जेसीबी ने गिरा दिया सारा। ये देखो जेसीबी कैसे खुदाई कर रही है। देखो ये देखो, ये देखो दिव्य। अब चलो फ्रंट से करते हैं। ये देखो, ये देखो, ये देखो, ये तो निकल गया। इसको जॉइन करना पड़ेगा जेसीबी को। ये जुड़ गई। अब चलो इस साइड से। ये भर गया ट्रैक्टर। चलो अब इसे खाली करते हैं। चलो ले चलते हैं। ये रोड पे ले चलते हैं। इसे पलट देते हैं, रोड बन जाए जिससे। ये पलट गया, ट्रैक्टर खाली हो गया। जा रहे हैं हम लोग गुम गुम। ये देखो एक गुड़िया है हमारे पास। ये देखो कैसे आइस ब्लिंक कर रही है, ओपन कर रही है। चलो इसे ओपन करते हैं। ये फेंको। ये निकली। ये देखो कितनी प्यारी है। वाह, और ये निकला एक हाथी। डम डम। ये देखो, चलो इसे ओपन करते हैं। हाँ, फाड़ो इसे। ये निकला हाथी। ये देखो इसमें भर दी हमने चाबी। ऐ बजाओ। ये देखो ये निकल गया। इसे हमें लगाना पड़ेगा। अरे लग जा, लग जा। करने लगा। चाबी भरो। ये देखो हाथी डांस कर रहा है। चलो हाथी डांस करके दिखाओ दीदी को। बजाओ भाई। ये डम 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 डिग्गा डिग्गा डम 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 डिग्गा डिग्गा। चलो डांस करो। ये देखो ये तो अपनी सूंड को ही मार ले रहा है दिव्यू। हमारे पास दिव्यू एक है और हाथी। अब हम भरेंगे इसके अंदर चाबी और ये करेगा डांस। चलो हाथी डांस करो, अपनी सूंड को किनारे करो। ये डांस करो, डांस करो। ले लो। ये